नमस्कार दोस्तों, आज आप इस वीडियो में देख पाएंगे यह बजाज का मिक्सर है। दोस्तों यह चालू है, देख पा रहे हैं सीरीज ग्लो कर रहा है, सब कुछ सही है। इसमें समस्या क्या है और समस्या का हम जो हो इस समस्या से रिपेयरिंग कैसे करेंगे दोस्तों, सब कुछ आप देखने वाले हैं। चलिए दोस्तों अभी से हम मेन में सप्लाई देते हैं इसमें और चालू करते हैं, देखते हैं क्या है। चलिए दोस्तों इसे हम रिपेयरिंग करने के लिए अभी प्रोसेस में आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले आपको कपलिंग को निकालना होता है, तो कपलिंग आप देखें चूड़ी वाली है या पुश वाली है। तो दोस्तों ये पुश वाली कपलिंग है, इसे हम पेचकस की सहायता से ऊपर की तरफ निकालेंगे तो ये निकल पड़ेगा। देख पा रहे हैं आप, इस तरह से डबल पेचकस लगा के आपको निकाल लेना है। इसके बाद दोस्तों दूसरे स्टेप में हम पीछे का ढक्कन खोलेंगे। पीछे आप अभी देख पाएंगे यहाँ पे 4 स्क्रू लगे हुए हैं, इन चारों को आपको खोल लेना है। खोल लेने के बाद पीछे के जो ढक्कन है आपको इसे रिमूव कर लेना है। इसके बाद दोस्तों अभी हम इसका कनेक्शन निकालने वाले हैं। तो कनेक्शन कैसे निकालते हैं मैं आपको बता दूं। देख पा रहे हैं रोटरी में टोटल 5 पिन का यह रोटरी है, जिसमें एक कॉमन है, 3 स्पीड है, एक रिवर्स में बनाया गया है। तो आपको कनेक्शन निकालते वक्त एक फ़ोटो निकाल लें या वीडियो बना लें, या तो आपको यदि याद है तो कोई बात नहीं। जैसा कि 1 पर सफ़ेद, 2 पर पीला, 3 पर लाल वाला वायर लगा हुआ है, इसी तरह से आपको दोबारा बैठाना भी है रिपेयरिंग करने के बाद। दोस्तों इसमें मैं आपको बता दूं, बुश की समस्या है तो हम आज इसका बुश बदलने वाले हैं। दोस्तों कभी कभी होता क्या है कि बुश बदलते वक्त आपको ये भी बात का ध्यान देना है कि आर्मेचर का शाफ्ट भी कट जाता है, क्योंकि ज़्यादा खींचने के कारण आर्मेचर का शाफ्ट कट जाता है। तो हमें आर्मेचर भी उस स्थिति में बदलना ही पड़ता है। तो आप देख लें खोल के क्या समस्या है। आपको इस तरह से मोटर पूरा बाहर निकाल लेना है। मोटर को बाहर निकाल लेने के बाद दोस्तों यह मोटर जो आप देख पा रहे हैं, यह 3 पेच का मोटर है, बजाज मॉडल। इस तरह से आपको 8 नंबर का बोल्ट लगा हुआ है दोनों साइड पे, आपको इसे खोल लेना है। खोल के इसके बाद दोस्तों हम निकालने वाले हैं इसमें से बुश, जो ये हमारा ब्रश पे लगा हुआ है कार्बन। ये कार्बन निकाल लेने हैं दोनों तरफ से। कार्बन निकाल लेने से क्या होता है दोस्तों कि आपका आसानी से आर्मेचर अलग हो पाता है। तो अभी आप देख पाएंगे ऊपर का कवर भी आपको निकाल लेना है। पीछे की साइड में नहीं निकल रहा है तो आपको आगे की तरफ यहाँ पे घस लेना है इस कागज़ की सहायता से। अच्छे से घस लेने के बाद आपको निकाल लेने हैं। निकालने के बाद चलिए दोस्तों देखते हैं अभी बुश कैसा है। देख पा रहे हैं आप बुश कितना ज़्यादा प्ले है, देख रहे हैं। तो उम्मीद है कि मुझे इसका बुश के साथ साथ मुझे इसका आर्मेचर भी बदलना पड़ेगा। बुश को हमने चेंज कर लिया दोस्तों। बुश को चेंज करने का प्रोसेस आपको पता ही है, यदि नहीं पता है तो वीडियो आप जाके चैनल पर देख सकते हैं। काफ़ी अच्छे वीडियो पड़े हुए हैं, काफ़ी अच्छा व्यू भी उस पर है। इसके बाद रिपेयरिंग कर लेने के बाद आपको पुनः उसी प्रोसेस के साथ जिस तरह से आपने निकाला हुआ था उसी प्रकार से आपको पुनः बैठा देना है, कनेक्शन कर लेना है। कनेक्शन करने के बाद अभी हम चला के दिखाएंगे आपको कि हमारा मिक्सर रिपेयरिंग हो चुका है या नहीं। दोस्तों बुश इसमें बदलना बहुत ही आसान है। पुनः आप उसी तरह से बैठा लेना है, कनेक्शन भी उसी प्रकार से कर लेना है। देख पा रहे हैं जैसे कि हमने किया हुआ है। बुश बदलने के लिए, बुश को निकालने के लिए दोस्तों आपको जो बाम्बू होता है जिसपे हम जार का बुश बदलते हैं, उसी पर रख के मार देना है, ऊपर से शाफ्ट से निकल जाएगा। फिर उसी प्रकार से बैठा भी लेना है। तो इस प्रकार से हम बुश को चेंज करते हैं। दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो कृपया चैनल को लाइक से सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि इसी तरह के टेक्निकल वीडियो हर रोज़ हमारे चैनल पर आते ही रहते हैं। दोस्तों आप मिक्सर का काम करके अच्छा अर्निंग कर सकते हैं। यदि आपको कहीं कुछ समझ में नहीं आया हो तो आप कमेंट करें, और ज़्यादा विस्तार से वीडियो बनाने का प्रयास करूँगा।
इस वीडियो में बुश बदलने का जो प्रोसेस नहीं दिख रहा है दोस्तों, ये जल्दबाजी की वजह से ऐसा हो गया, वीडियो नहीं बन पाया। दोस्तों कभी भी आपका जब इस तरह से आवाज़ करे मिक्सर तो उसका बुश ही ख़राब है। बुश के साथ साथ मैं आपको एक बात और बता दूं, जब बुश ज़्यादा कट जाता है तो आर्मेचर का शाफ्ट भी कट जाता है। इस स्थिति में आपको आर्मेचर का भी चेंज करवाना पड़ता है और बुश भी। चलिए दोस्तों अभी चला के देखते हैं सीरीज में। देख रहे हैं अभी हम मेन में लगाते हैं और चलाते हैं। देख पा रहे हैं ज़बरदस्त चल रहा है। इस प्रकार से आप बुश को बदल के आर्मेचर को बदल के जैसा भी स्थिति हो तो आपको देखने के बाद ही पता चलता है, आप इसे रिपेयरिंग कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट जरूर कीजिएगा, ज़रूरतमंद मित्रों को शेयर भी कीजिएगा, क्योंकि इसी तरह के टेक्निकल वीडियो हर रोज़ हमारे चैनल पर आते ही रहते हैं। दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।